कुछ जुमले ट्रांसलेट करो ना, आप तो कर सकते हो, अब तो माशाल्लाह आपने काफ़ी कुछ सीख लिया। क्या बारिश हुई, क्या बारिश हो रही है, क्या बारिश हो रही थी, क्या बारिश हो चुकी है। जी, ये कौन सा है? शाबाश। क्या बारिश हो रही है, इज इट रेनिंग। क्या बारिश हो रही थी, नहीं नहीं, वॉज इट रेनिंग। क्या बारिश हो रही थी, वॉज इट रेनिंग। क्या बारिश हुई, क्या बारिश हुई, नो। डिड इट रेन, ये सवालात है ना, दीज आर क्वेश्चंस। सो डिड इट रेन, क्या बारिश हो चुकी थी। हैड इट रेन्ड, क्या बारिश हुई थी, हुई है। हैज इट रेन्ड। तो आपको कौन सा जुमला नहीं आ रहा था प्लीज बता दीजिए, अगर आपको और भी कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर पूछ लीजिए। और आपसे मेरा एक सवाल है, क्या सुबह से बारिश हो रही थी, इसको ट्रांसलेट करके बता दीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।